हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है हमारे एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो हम बात करने वाले हैं, अगर वीवो मोबाइल में साउंड से रिलेटेड आपका कोई भी प्रॉब्लम हो रहा हो तो उसका आप सॉल्व कैसे करेंगे। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में इसी टॉपिक के बारे में बात करने वाला हूँ। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक, और चैनल में फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, और साथ ही साथ बगल वाले बेल आइकन घंटी को भी हिट करके रख लेना। तो चलिए दोस्तों, आप लोगों को टाइम नहीं लेते हैं और सीधे वीडियो की ओर लेके बढ़ते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल का सेटिंग ओपन कर लेना है। सेटिंग ओपन करने के बाद देन दोस्तों आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के नज़र आएगा। तो आपको सिंपली सा स्क्रॉल करके नीचे आना है। स्क्रॉल करके नीचे आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों मीडिया, रिंगटोन, नोटिफिकेशन और अलार्म। तो यहाँ पे पूरा 100% इनेबल है या नहीं, आप यहाँ पे देख के अगर कम होगा तो यहाँ पूरा इनेबल कर देना है, जैसा कि आप मेरे मोबाइल में देख सकते हैं। कुछ इस प्रकार के आपको भी सेटिंग कर लेना है। अगर यहाँ पे ऊपर में देख सकते हैं म्यूट है, तो अगर म्यूट आपका इनेबल होगा इस प्रकार तो म्यूट पे नहीं रखना है, डिसेबल रखना है। तो कुछ इस प्रकार के रख लेना है। उसके बाद इस सेटिंग करने से भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है साउंड रिलेटेड, तो आपको क्या करना पड़ेगा, तो दूसरा ट्रिक आपको बता देता हूं। तो सिंपली से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पे सिंपली से स्क्रॉल करके आना है, और यहाँ पे देख सकते हैं सिस्टम अपडेट। तो यहाँ पे अगर आपका फ़ोन सिस्टम रिसेंट में अगर सिस्टम अपडेट नहीं हुआ होगा तो यहाँ पे कुछ इस तरह का नोटिफिकेशन आ चुका होगा। तो वहाँ पे दूसरा नोटिफिकेशन है, यहाँ पे डाउनलोडिंग या अपडेटिंग का कुछ यहाँ पे दिखेगा। जैसा कि मेरा रिसेंट में करंट वर्जन में अपडेट है तो मेरा दिख नहीं रहा है, ठीक है। तो आप इस प्रकार यहाँ से जाके यहाँ से अपडेट कर लीजिएगा, तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। उसके बावजूद भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है अब सिस्टम अपडेटिंग करने के बाद भी, तो आपको क्या करना पड़ेगा, तो सिंपली से आपको बैक आ जाना है। तो थर्ड ट्रिक के बारे में भी बता देता हूं। तो सिंपली से आपको राइट साइड वाले प्रेस वाले बटन को, वॉल्यूम वाले प्रेस बटन को प्रेस करके यहाँ पे सिंपली से प्रेस करके ज़ोर से रखना है। जोर से रखने के बाद यहाँ पे जैसा पावर ऑफ आप करते होंगे टच मोबाइल को, तो कुछ इस प्रकार से आपको प्रेस करना है। तो आपको यहाँ पे पावर ऑफ और रीस्टार्ट का ऑप्शन दिखने को मिल रहा होगा। तो आपको पावर ऑफ नहीं करना है, रीस्टार्ट में कर देना है। तो रीस्टार्ट करने के बाद आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप बहुत ही आसानी तरीके से आप अपने वीवो मोबाइल में साउंड से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आप अपने खुद ही कर सकते हैं। तो आई होप इस वीडियो को देखने के बाद आपको सारा कुछ समझ में आ गया होगा। तो कर दीजिए इस वीडियो को एक लाइक, और चैनल में फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल को भी कर दीजिए सब्सक्राइब। तो चलिए दोस्तों, मैं मिलता हूँ नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।